नमस्कार दोस्तों, मैं अमित और स्वागत करता हूं आपका एक और वीडियो में। और आज इस वीडियो में मैं करने वाला हूं साउंड टेस्ट नोकिया 6 का। उसके अलावा हम देखेंगे कितने सारे मोड्स हमें मिलते हैं नोकिया 6 में। और बात करें इसके फीचर्स की तो आपको मिल जाता है नोकिया 6 में डॉल्बी की एटमॉस थिएटर लाइक साउंड। उसके अलावा इसमें मिल जाता है स्मार्ट एम्पलीफायर जो कि साउंड को बहुत तेज सा कर देता है। और इसमें आपको मिल जाता है डीप बास। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नीचे एक बेल बटन है उसे दबा के। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए ओपन करते हैं यूट्यूब और प्ले करता हूं मैं एक वीडियो सॉन्ग विद डिफ़ॉल्ट सेटिंग। आप देख सकते हो मैंने यूट्यूब ओपन कर दिया है। मर्दाना फिर दे गई झांसा भाई मुझे फांसा चिरकुट जिंदगी। आपने देखा इसका साउंड कैसा आता है डिफ़ॉल्ट मोड के साथ। चलिए इसके डिफरेंट मोड्स भी ऑन कर देते हैं अभी। आप साउंड्स में जाना पड़ेगा इसके लिए। और इसमें देख सकते हो आपको मिल जाता है डॉल्बी का साउंड, सराउंडेड साउंड। और इसमें जाके हम म्यूज़िक मोड ऑन कर देते हैं और सेम म्यूज़िक में वापस जाके प्ले करता हूँ। तो आप नोट कर सकते हो दोनों का डिफरेंस। दिया आगे मिली तुमसे नाज़नी। चलिए अब सेटिंग चेंज करते हैं थिएटर मोड पे और देखते हैं साउंड डिफरेंस अब कैसा साउंड आता है। मेरे होश हवास खो गए हो, दिल ने रो रो कहा ये आंखें हैं दिल की जुबान, ख्वाब रोज रोज देखे नए हो, दिल का भंवर बोले सुन साथिया, छुप ना दुपट्टे में तू ओ छलिया। ये था हमारा साउंड टेस्ट का वीडियो नोकिया 6 रिलेटेड। आई होप ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा और आपके क्वेश्चन थे जो साउंड रिलेटेड के आंसर्स मिल गए होंगे। अगले वीडियो में मैं स्पीड टेस्ट करने वाला हूँ और गेम परफॉर्मेंस टेस्ट करने वाला हूँ। ये कुछ गेम जो है जो मैं इसको टेस्ट करने वाला हूँ। अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ये वीडियो अपने दोस्तों के बीच में शेयर कर देना।